भाई अब अपने पास जो है वॉच आ गया है 9 अल्ट्रा करके है, अच्छी सीरीज है, 8 से अच्छा जनरेशन आ गया। 2.19 इंच में डिस्प्ले है इसका, लार्ज स्क्रीन में है ये। मैं भी दिखाता हूँ आपको, अभी देखो अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ मैं। ये देखो बहुत ही अच्छे लुक में आई है। कौन सा है? और ये देखो ब्लैक में है ये, व्हाट्सएप कर दे। पूरा जेड ब्लैक है। ये देखो क्वालिटी थोड़ा अपडेट होके आया है। रेट लगभग व्हाट्सएप कर, ठीक ही है, अच्छा रेट दूंगा आप लोगों को। मार्केट रेट से अच्छा रेट मिल जाएगा। अगर जिस भी दुकानदार को चाहिए वो क्वांटिटी हमको बता सकता है, क्वांटिटी के हिसाब से रेट लग जाएगा। जितना ज़्यादा क्वांटिटी उतना अच्छा रेट मिल जाएगा। ये देखो, और ये देखो अब आपको दिखाने जा रहा हूँ वॉच। डिस्प्ले ही बड़ा, लुक थोड़ा सा एक्सपेंसिव दे दिए हैं आपकी बात। ये देखो अब ये इसको जो है मैं ऑन करके साइड में स्पीकर भी है इसके, और फीचर से थोड़ा से अपडेट कर दिए हैं, अच्छा पिछली बार से अच्छा कर दिए हैं। ठीक है, ये देखो, और इसमें जो है फंक्शन भी थोड़ा से अलग किए हैं और कुछ अपडेट भी किए हुए हैं। 9 और 8 में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस दे दिए हैं। ये देखो, ठीक है सर। बाकी अभी देखो इसमें सब कुछ तुमको मैं चेक करके दिखाता हूँ, एक 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, ये देखो स्टेप बाय स्टेप देखो, अभी चेक कराऊंगा आपको, प्रॉपर ऑन करके कनेक्ट करके सारा चीज़ दिखाऊंगा। और अगर एक भी पीस लेना चाहोगे तो आपको मिल जाएगा, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, एक भी पीस आपको मिल जाएगा, ऐसी बात नहीं है कि आपको बल्क में ही लेना होगा। एक पीस चाहोगे एक भी पीस जेन्युइन रेट दे दूँगा, जो मार्केट से आपको नहीं अवेलेबल हो पाएगा, वो मेरे पास मिल जाएगा जी। बिल्कुल, ये हम लोग फ्री दे रहे हैं। ये जो भी फ़ोन ख़रीदो या कोई भी एक आइटम लोगे तो एक स्मार्ट वॉच फ्री मिलेगा आपको। ठीक है सर, शॉप पे आइए, विजिट करिए और हमारे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। सही आंसर पे आपको एक स्मार्ट वॉच मिलेगा। ठीक है, सही आंसर दो आप, जो है ज़रूर, जो भी भाई देगा सही आंसर उसको जो है मिलेगा। और लाइव दिया जाएगा, ये नहीं कि जो है जी, बिल्कुल लाइव मिलेगा आपको। ठीक है सर, बाकी अब अपना मैं चैनल जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जो है वहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा।